नमस्कार दोस्तों, सृष्टि कूलिंग कंपनी में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम एलईडी बल्ब बनाना बताएंगे आप लोगों को, जो कि जल नहीं रहा है, एकदम डेड कंडीशन में है। थोड़ा सा ब्लिंक कर रहा है, देखिए आप लोग, ब्लिंक भी नहीं कर रहा है शायद। अभी हम दिखाते हैं इसको। ये देखिए, थोड़ा बहुत ब्लिंक कर रहा है। और इसको बनाना हम बताएंगे कैसे बनता है। पूरी वीडियो हमारा लास्ट तक, एंड तक देखें ताकि आप लोगों को समझ में आए। तो दोस्तों, इसमें हमें सबसे पहले एलईडी बल्ब को वो करना है, लगाना है। और लगाने के बाद मल्टीमीटर से पहले चेक करना है कि इसका कनेक्शन आ रहा है कि नहीं। तो जैसा कि हम आप लोगों को बता दें, ये हमारा इसका 1 मिनट शॉर्ट करें। ये देखिए 9 वाट का हमारा बल्ब है, ठीक है। तो इसका हम पहले कनेक्शन चेक करेंगे। कनेक्शन तो आ ही रहा है। ये 114 वोल्ट सही है, हमारा ये कनेक्शन बराबर आ रहा है। तो इसको हम चेक करेंगे चिमटे से पहले, कौन सा सही है कौन सा खराब है। तो ये देखिए, इससे हमारा जल गया। तो इसको हम निकालेंगे। निकालने में इसको सॉर्टिंग करेंगे बल्ब को। फिर उसके बाद ये देखिए पहला ट्रिक है, ये आप लोग इसको निकाल दीजिए, उखाड़ दीजिए। तो दोस्तों, इसको उखाड़ने के बाद ये पहला ट्रिक हमारा, इसको उखाड़ने के बाद इसको सोल्डरिंग कर दें। जब सोल्डरिंग हो जाएगा तो सॉर्टिंग आ जाएगी बल्ब का, तो ये आ जाएगा इसमें। सॉर्टिंग के बाद चलने लगेगी, ठीक है। तो ये सॉर्टिंग हमने कर ली है, और सॉर्टिंग के बाद आपको दिखाते हैं। ये हमारा बल्ब सही हो गया। लेकिन दोस्तों, ये हमारा रेगुलर कंपल्सरी नहीं है, ये हमेशा नहीं चलेगा। इसलिए हमें इसको बल्ब चेंज करना ज़्यादा सही रहेगा। अब देखिए, इसको हम अगर 9 वाट हमारे पास ये एलईडी प्लेट है, बल्ब का प्लेट है, तो हम इसको चेंज कर देंगे। अगर हम इसको चेंज कर देंगे तो ये हमारा रेगुलर यानी कि लंबे समय तक चलेगा। और नहीं तो हमारा ये चलेगा, मान लीजिए 2-3 दिन 4 दिन चला, उसके बाद ये ख़राब हो जाएगा, बस इससे ज़्यादा नहीं चल पाएगा। तो हम इसको अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद वायर को भी अलग कर लेंगे। सॉरी दोस्तों, बहुत गर्म है, हीटिंग बहुत ज़्यादा है इसमें। तो दोस्तों, इसको हम छुड़ा लिए, और छुड़ाने के बाद अलग अलग कर देंगे, और अलग अलग करने के बाद इसको निकाल देंगे, ठीक। तो इसको निकालने के लिए किसी भी चीज़ से, आप नुकीले चीज़ से इसको निकाल सकते हैं। तो इसको निकाल लिए। निकालने के बाद ये नया वाला प्लेट हम डालेंगे इसमें। और हाँ, नया वाला प्लेट डालते वक्त आप लोगों को ध्यान देना है, ये पेस्ट ज़रूर लगा दें,
क्योंकि पेस्ट नहीं लगाएंगे तो आप लोगों को ये ट्यूब जल्द ही ख़राब हो जाएगी, तो इसलिए हल्का सा पेस्ट लगा दें। इसको लगाना अनिवार्य होता है। माइनस वाला माइनस में, प्लस वाला प्लस में जोड़ दें। फिर जितना हो कटर तो इसको पेस्ट को हम रख देंगे बंद, नहीं तो सूख जाएगा। ये पेस्ट ज़रूर लगाएं और पेस्ट लगा रहेगा तो बल्ब प्लेट से हिट नहीं होगा और हमारा फ्यूज होगा नहीं जल्दी बल्ब। तो दोस्तों ये हम इसको भी कंप्लीट कर दिए। अब देखते हैं लगा के, ये हमारा बल्ब सही हो गया। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा ग्लो बल्ब जल रहा है और ये इसलिए कैमरे में सही नहीं आ रहा है, तो इसको हम आप लोगों को दिखाते हैं। बल्ब इसमें लगा के, बल्ब के ऊपर प्लेट लगा के फिर जलाते हैं। देखिए ये हमारा बल्ब ओके हो गया। तो इस तरीके से आप लोग बल्ब को बना सकते हैं घर बैठे, वो भी फ्री में। और नहीं तो ये आपके मार्केट में 10 से 15 रुपए का प्लेट आएगा और इस प्लेट को ला के आप 10-15 रुपए में लगा सकते हैं अपने से, और आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हम ऐसे ही वीडियो लाते रहें।